गाड़ी पूरी ऐसे हो रखी है भाई, नेक्स्ट लेवल एक्सपीरियंस। ये देखो गाइस कहाँ चला रहा हूँ मैं। अब यहाँ उबड़ खाबड़ आ गया और देखो। अब जाएंगे हम टायर के ऊपर से, देखो टायर है ना यहाँ पे। गाइस हमको तो 1 घंटे ज्यादा हो गया, अभी तक आधा ट्रैक हुआ है। क्या कर दिए? पागल है क्या? लेफ्ट को लेफ्ट नहीं सर, राइट है। मैं गया। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। भाई क्या ऑफरोडिंग कर रहे हो ना? हो गया यार, वो तो गाड़ी कर रही है।